फाउंडेशन ने लेबर डिपार्टमेंट के साथ एक बहुत अच्छा एक उपक्रम आयोजित किया है जिसमें सुरक्षा कर्मचारियों के लिए एन के कर्मचारियों के लिए एक वेलनेस कैंप हुआ है जिसमें उनके हेल्थ चेकअप्स हुए हैं उनको योगा मेडिटेशन का एक ट्रेनिंग दिया गया है और खुद का हेल्थ कैसे मेंटेन करें अच्छा खाना खाना खा के या अच्छी लाइफस्टाइल अपना के उस बारे में ट्रेनिंग हुआ है आगे जाके अभी इसी हफ्ते हम लोग एन के साथ इनका और एक ट्रेनिंग करवा रहे हैं जिसमें फाइनेंस कैसे मैनेज करेंगे उसका भी ट्रेनिंग तो ने फिर से एक बार मराठी लोगों को एक साथ रहने का आह्वान किया है क्या लगता है मराठी लोग तो साथ ही है हमारा महाराष्ट्र एक है और मुझे लगता है इसमें आह्वान की जरूरत नहीं है महाराष्ट्र के का हर इंसान एक है और मुझे लगता है बाहरी शक्तियां आके हमें दूर करने की कोशिश करती है जिसका हमें ध्यान रखना है मराठी लोगों का यूज हो रहा है पॉलिटिक्स के लिए आपको लग रहा है मराठी लोग बहुत ही शार्प है इंटेलिजेंट है उनको समझता है कहाँ उनका यूज हो रहा है कहाँ उनको आगे बढ़ के दूसरों को भी यूज कर लेना है आज दिव्यज फाउंडेशन लेबर डिपार्टमेंट आंदीप गुगे जी पे कॉर्डिनेट के मु आज एक सुरक्षा कर्मचारियों एक वेलनेस कैम्प इधेला है आणि मला आनंद आहे की एक होलसम असा हा कॅम्प चालू आहे ज्यात आरोग्य चिकित्सा मग योगा मेडिटेशन आणि चांगलं कसं खावं किंवा सॉफ्ट स्किल्स इन टर्म्स ऑफ फूड हॅबिट्स अँड आदर हॅबिट्स हे सगळं शिकवलं आहे पुढे यांच्याबरोबर एन एस सीचा पण एक उपक्रम होणार आहे ज्याने मनी मॅनेजमेंट हे लोक शिकणार आहे तर कोल्सम असा हा वेलनेस वर्कशॉप होता आणि त्यात आम्ही आहोत दिग्गज फाउंडेशन आहे याचा आम्हाला आनंद आहे पुन्हा सभा घेतली त्यांनी मराठी माणसाला एकत्र राहण्याचं आव्हान केलंय मराठी माणूस एकत्रच राहतो बाहेरून येणारे आपल्याला वेगळं करण्याचा प्रयत्न करतात तर मराठी माणूस एकत्र आहे मराठी आमची परम भाषा आहे सगळ्यात नंबर वन भाषा यात काही गुमत नाहीच आहे हिंदी फाउंडेशन मध्ये हिंदी हाँ जो हिंदी में